आज से विधानसभा सत्र चालू हो रहा है। मुझे इस बात की प्रसन्नता, जनहितैषी कामों को करते करते 1 वर्ष की सफलता के बाद हमारा एक तरह से दूसरे वर्ष के प्रारंभ में विधानसभा सत्र है। एक अच्छी बात है कि हमने जन कल्याणकारी पखवाड़ा जो मना रहे हैं, जिसकी सौगात लगातार मिल रही है। मुझे इस बात का